आवा आवा का दूध पीबू दूध। तो नमस्कार दोस्तों, फिर आ चुके हैं एक और नई वीडियो के साथ। तो चलते हैं, हम आज बनाते हैं बिल्ली का ब्लॉग। तो बिल्ली का ब्लॉग है। तो आज लगता है आज बिल्ली रिसिया गई है, चौकी के नीचे ढुकी हुई है। पूछते हैं क्या हुआ। अरे क्या हुआ, आज भोजन नहीं मिला, दूध नहीं मिला। आवा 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 ला आवा आवा ले ले आई बे ओ आवा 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 का दूध पीबू दूध। का है काव लेबू रोटी लेबी। अले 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 ले अले ले अबे आ अले ले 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 अले मुके डेरा तो माइक देखत वो ढेरी हले कहाँ जाते बे। हले हले दूध ले, हले दूध दूध ले दूध।